Everyone, welcome back to my channel. In the very first video of chemical kinetics, we studied about the rate of the reaction. That rate of the reaction is the change in the concentration of reactant or decrease in the concentration of reactant with time. In the second video, we learned that the rate of the reaction is directly proportional to the molar concentration of the reactant, each term raised to some power, which is either equal to the stoichiometric coefficient or not. When we correlate these two equations, what we get? We get rate is equals to minus dx by dt according to the first video is equals to k concentration of A to the power alpha and B to the power beta according to second video. Clear? Now, this equation, if we talk about this equation, with the help of this equation, it is impossible to determine either the rate equation or the rate constant. So, we'll do the integration of this equation because this equation is termed as differential rate equation, and with the help of differential rate equation, it is impossible to determine the rate constant or rate of the reaction. So, we'll integrate this reaction, and after integration, we get a reaction which is known as integrated rate equation. So, yes, today's our topic is integrated rate equation, and today we'll learn about, or today we'll find out the integrated rate equation for only and only zero order reaction. Topic is integrated rate equation for zero order. Now, we all know that what is zero order? A reaction in which the rate of the reaction doesn't depend upon the concentration of the reactant. So, according to two definition, rate is equals to minus dx by dt is equals to k into concentration of x ki power 0. Clear? Let us consider a general reaction. A gives product. This is a zero order reaction. Now, according to the definition, rate is equals to minus d concentration of A divided by dt is equals to k into concentration of A to the power 0, which is equals to concentration of only, which is equals to only rate constant. Now, if we rearrange the equation, we get minus dA is equals to k into dt. On further rearrangement, we get dA is equals to minus k into dt. Now, this is our differential rate equation. Ye hamari differential rate equation hai. Now, we have to integrate this equation. Hum iska integration karenge. On integration, integration of dA is equals to integration of minus k into dt. हमने दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दिया. नाउ देयर आर सर्टेन रूल्स ऑफ इंटीग्रेशन. द फर्स्ट रूल इज हम कभी भी एक कांस्टेंट का इंटीग्रेशन नहीं करते. मींस कांस्टेंट रिमेन एज इट इज. कांस्टेंट जैसा है इंटीग्रेशन के बाद वो वैसा ही रहेगा. हेयर k इज आर रेट कांस्टेंट. सो बिफोर इंटीग्रेशन एंड आफ्टर इंटीग्रेशन इट रिमेन सेम. सो हम इसे लिख देंगे d इज इक्वल्स टू माइनस k इंटीग्रेशन ऑफ dt. Means we'll perform the integration of only and only time, we'll not perform the integration of k. Hum k ka integration perform nahi karenge. Now, there is a formula for integration, that integration of dx, where x is any variable, integration of ds is always x. This is a formula that you have to learn, that integration of dx is equals to x. So, integration of dx, in place of x, we have a. So, it becomes a. Integration of dx becomes, integration of dA becomes a, is equals to minus k. Integration of dt becomes t. And then, here one quantity we have to add, which is known as integration constant. After integration, we add this quantity. Now, this is our first equation. Let us consider initial, when the reaction started. When the reaction started means t equals to 0, and when t equals to 0,
A becomes A naught. What is A naught? A naught is the initial concentration of the reactant. If we put these two values here, what we get? We get A naught is equals to minus K into 0 plus I. Clear? That is I equals to A naught. This we get. If we put the value of this term here in equation first, what we get? Concentration of A is equals to minus KT plus concentration of A naught. In place of I put A naught. On rearranging, KT is equals to concentration of A naught minus concentration of A. Clear? Concentration of A naught minus concentration of A. So, यहां पे हमने क्या किया? I की जगह किसकी वैल्यू पुट की? A naught की. A naught की वैल्यू जब हमने फर्स्ट इक्वेशन में पुट की, हमें क्या इक्वेशन मिली? कंसंट्रेशन ऑफ A इक्वल्स टू माइनस KT प्लस A naught. फिर हमने इसे रीअरेंज किया तो वी गेट KT इक्वल्स टू A naught माइनस A. क्लियर? नाउ K इक्वल्स टू 1 बाय T कंसंट्रेशन ऑफ A naught माइनस कंसंट्रेशन ऑफ A. क्लियर? हमने जब t को यहां पुट किया तो हमारी इक्वेशन क्या हो गई? k इक्वल्स टू 1 अपॉन t कंसंट्रेशन ऑफ a नॉट माइनस कंसंट्रेशन ऑफ a. सो दिस इक्वेशन इज आवर इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन फॉर जीरो ऑर्डर. क्लियर? वी विल स्टडी अबाउट द हाफ लाइफ पीरियड फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन. We already know that the integrated rate equation for zero order is K equals to 1 upon T in bracket concentration, that is initial concentration minus final concentration. Now, what is half-life period? Half-life period is the period or is the time when the concentration, the initial concentration becomes half. Clear? Means half-life period, at half-life period T becomes T half. And initial concentration, that is A naught, becomes, that the initial concentration, the concentration A becomes A naught divided by 2. Half-life period is the period when half of the reactant get converted into product and half of the reactant is left. Clear? So, when we put these two values in this equation, what we get? We get K equals to 1 upon T half. Concentration of reactant initially minus concentration of reactant at that time, जिसको हम क्या लिख सकते हैं? A naught divided by 2. So, half-life period क्या है? वो time period, जिस time period में half reactant आपका react कर चुका है और half reactant आपका बचा हुआ है. So, initially suppose हमारे पास A naught reactant था, तो अब जो A बचा है वो क्या हो जाएगा? A naught का half. और टाइम हमारा क्या हो जाएगा? टी हाफ. नाउ जब हम इस रिएक्शन को आपका बैलेंस करेंगे या रिएक्शन को अरेंज करेंगे तो क्या बनेगी रिएक्शन? 1 टी हाफ इन ब्रैकेट 2 ए नॉट माइनस ए नॉट डिवाइडेड बाय 2. क्लियर? ऑन सॉल्विंग व्हाट वी गेट? 1 टी हाफ इन ब्रैकेट कंसंट्रेशन ऑफ A naught divided by 2. On rearranging we get T half is equals to concentration of A naught divided by 2 K. So this is the expression of half life period for zero order reaction. Means T half jo hai, that is equals to A naught upon 2 K. And according to this equation hum kya conclude kar sakte hai? That T half is directly proportional to the initial concentration of the reactant when the reaction is zero order. जब reaction zero order होगी तो T half जो होगा वो किसके directly proportional होगा? Initial concentration के. Next we will study about the different graphs which are drawn on the basis of the zero order reaction. Initially, when we integrate the differential rate equation for zero order, what we get? We get concentration of A equals to minus KT plus I.
हमने जीरो ऑर्डर की डिफरेंशियल रेट इक्वेशन को जब इंटीग्रेट किया था तो हमें क्या इक्वेशन मिली थी, दैट द कंसंट्रेशन ऑफ ए इक्वल्स टू माइनस के टी प्लस आई। नाउ ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन किसको रिजेंबल कर रही है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ की इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रही है जिसमें वाई एंड एक्स आर वेरिएबल एंड एम एंड सी यहाँ पे क्या है, एज अ कॉन्स्टेंट की तरह काम करते हैं जिसमें से वन इज इंटरसेप्ट एंड अनदर वन इज स्लोप। एम इज एम जो आएगा आपका वो हमारा क्या होगा, स्लोप होगा, और यहाँ पे जो सी होगा वो हमारा क्या होगा, इंटरसेप्ट होगा। नाउ सेकेंड चीज, जब हमने जीरो ऑर्डर रिएक्शन के इंटीग्रेशन को एक्सप्लेन किया था, हमने कहा था व्हेन टी इक्वल्स टू जीरो, व्हेन टी इक्वल्स टू जीरो जो हमारा आई की वैल्यू आई थी, इट बिकम्स ए जीरो। जब हमारा टी जीरो था तो हमारा आई की वैल्यू क्या आई थी, ए जीरो। नाउ इसके बेसिस पे ये ग्राफ प्लॉट हुआ। सो व्हेन वी प्लॉट अ ग्राफ बिटवीन कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड टी, मीन्स बिटवीन कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड टी, वी गेट अ स्ट्रेट लाइन ग्राफ, एंड बिकॉज हेयर इट इज माइनस के तो ग्राफ कैसा बनेगा, इन्वर्टेड ग्राफ, क्योंकि यहाँ पे माइनस टर्म है, माइनस है। और सेकेंड हमने क्या कहा, रेट ऑफ द रिएक्शन इज डिक्रीज इन कंसेंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट, डिक्रीज इन कंसेंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट मतलब कंसेंट्रेशन हमारा क्या हो रहा है, कॉन्टिन्यूसली डिक्रीज हो रहा है। नाउ यहाँ पे जो स्लोप है वो हमें किसकी वैल्यू देगा, हमारे रेट कांस्टेंट की। सो विद द हेल्प ऑफ स्लोप हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, रेट कांस्टेंट की वैल्यू। एंड मैंने आप लोगों से कहा दैट आई किसकी वैल्यू है, ए जीरो की, और यहाँ पे आई किसको रिजेंबल कर रहा है, हमारे इंटरसेप्ट को। तो यहाँ पे जो इंटरसेप्ट होगा उसको हम आई नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ए नॉट, और वो हमारे कहाँ पे आएगी, एट द टॉप ऑफ दिस पॉइंट विच इज टर्म एज इनिशियल कंसेंट्रेशन। सो दिस इज फर्स्ट ग्राफ विच इज बेस्ड ऑन दिस रिएक्शन। नाउ दिस इज सेकेंड ग्राफ। जब इनिशियली हमने जीरो ऑर्डर पढ़ा, हमने ये पढ़ा दैट रेट ऑफ द रिएक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ द इनिशियल कंसेंट्रेशन, दैट्स व्हाई इट इज जीरो ऑर्डर रिएक्शन, मीन्स रेट जो है, रेट इज इक्वल्स टू के। क्लियर? सो व्हेन वी प्लॉट अ ग्राफ, जब हम किसके बीच में ग्राफ प्लॉट करेंगे, रेट और टाइम के बीच में ग्राफ प्लॉट करेंगे, तो वो ग्राफ हमारा कैसा आएगा, अ स्ट्रेट लाइन ग्राफ, क्योंकि रेट जो है वो टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा है, रेट बिल्कुल भी टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा, क्योंकि विद टाइम देयर इज अ चेंज इन कंसंट्रेशन, और कंसंट्रेशन और रेट का कोई रिलेशन नहीं है। सो रेट रिमेन कॉन्स्टेंट फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन। नाउ मूव टू आवर थर्ड ग्राफ। थर्ड ग्राफ इज बेस्ड ऑन हाफ लाइफ पीरियड फॉर जीरो ऑर्डर। हाफ लाइफ पीरियड जीरो ऑर्डर के लिए जो हमने डिराइव किया था वो था टी हाफ इज इक्वल टू कंसेंट्रेशन, दैट इज इनिशियल कंसेंट्रेशन डिवाइडेड बाय 2k, दैट इज इनिशियल जो टी हाफ है, टी हाफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इनिशियल कंसेंट्रेशन। नाउ अब यहाँ पे भी जो ग्राफ प्लॉट करेंगे हम, वो किसके बेसिस पे करेंगे, बिकॉज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन इज देयर, सो ग्राफ शुड बी अ स्ट्रेट लाइन, एंड बिकॉज ऑफ पॉजिटिव साइन इट मूव्स अपवर्ड, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पे नेगेटिव साइन की वजह से ग्राफ हमारा डाउनवर्ड मूव कर रहा था, यहाँ पे पॉजिटिव साइन की वजह से ग्राफ हमारा अपवर्ड मूव कर रहा है। एंड यहाँ पे जो स्लोप होगा, स्लोप बिकम्स 1/2k, यानी बाय फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ स्लोप वी कैन एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ k फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन। सो दीज थ्री आर द ग्राफ्स विच वी यूज इन जीरो ऑर्डर रिएक्शन। सो इन फर्स्ट, कंसेंट्रेशन ऑफ ए इज प्लॉटेड अगेंस्ट टी, सो वी गेट अ डाउनवर्ड ग्राफ जिसमें हमें स्लोप क्या बता रहा है, माइनस के की वैल्यू बता रहा है, एंड इंटरसेप्ट इज द इनिशियल कंसेंट्रेशन। सेकेंड इज द ग्राफ बिटवीन रेट एंड द कंसेंट्रेशन, जब हम रेट को कंसेंट्रेशन के साथ ग्राफ प्लॉट करेंगे, बिकॉज रेट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कंसेंट्रेशन, सो ये हमारा एक लीनियर ग्राफ आएगा। और यहाँ पे थर्ड ग्राफ आएगा बिटवीन टी हाफ एंड द कंसेंट्रेशन, वेयर टी हाफ एंड कंसेंट्रेशन आर डायरेक्टली रिलेटेड, सो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ आएगा, और इसमें हमें स्लोप की वैल्यू कौन बताएगा, 1/2k। सो रेट ऑफ अ रिएक्शन, व्हेन वी प्लॉट अ ग्राफ बिटवीन रेट ऑफ अ रिएक्शन फॉर जीरो ऑर्डर विद टाइम और रेट ऑफ अ रिएक्शन फॉर जीरो ऑर्डर विद कंसेंट्रेशन, इन बोथ द केस वी गॉट अ लीनियर ग्राफ, हमें लीनियर ग्राफ मिलेगा, मींस द रेट रिमेन्स सेम फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन, रेट हमारा सेम रहेगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए।
बट वेन द रिएक्शन गेट कम्प्लीटेड, जब रिएक्शन हमारी कम्प्लीट हो जाएगी द ग्राफ विच वी गेट बिकम्स लाइक दिस. मीन्स जब तक हमारी रिएक्शन प्रोसीड हो रही है, ठीक है, देन द लाइन बिकम्स लीनियर. एंड एज सून एज द कम्प्लीट रिएक्टेंट गेट कन्वर्टेड इंटू प्रोडक्ट, हमारी वहां पे रिएक्शन क्या होगी, जस्ट डाउन, क्योंकि वहां पे हमारा क्या हो जाएगा, रेट ऑफ द रिएक्शन कंप्लीट, बिकॉज कंसेंट्रेशन वहां पे क्या हो चुका है हमारा, कंप्लीट. रिएक्शन इज प्रेजेंट इन गैशियस फॉर्म. हमने पहले भी पढ़ा है दैट इन गैशियस फॉर्म वी आर नॉट एबल टू फाइंड आउट द मोलर कंसेंट्रेशन, वील फाइंड द प्रेशर. हम प्रेशर फाइंड आउट करते हैं वेन द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट आर प्रेजेंट इन गैशियस फॉर्म. सो वेन द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट आर प्रेजेंट इन गैशियस फॉर्म एंड द रिएक्शन इज फॉलोइंग द जीरो ऑर्डर, तब हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, k इक्वल टू 1/T इंस्टीड ऑफ इनिशियल कंसेंट्रेशन हम लिखेंगे इनिशियल प्रेशर, माइनस इंस्टीड ऑफ दैट कंसेंट्रेशन, उस पॉइंट पे कंसेंट्रेशन की जगह पे हम क्या लिखेंगे, उस पॉइंट का प्रेशर. ये हमारी इक्वेशन होगी. नाउ पी नॉट माइनस पी ए, ये क्या रिजेंबल कर रहा है हमें, ये बता रहा है देयर इज अ डिक्रीज इन अ प्रेशर. सपोज डिक्रीज इन प्रेशर भी पी, हमने मान लिया कि डिक्रीज इन प्रेशर कितना हो रहा है, पी हो रहा है, विच इज इक्वल टू पी नॉट माइनस पी ए. सो यहां पे इक्वेशन क्या हो जाएगी, के इक्वल टू पी डिवाइडेड बाय टी एंड पी इक्वल टू के टी. सो अकॉर्डिंग टू दिस इक्वेशन हमें कौन सी इन्फॉर्मेशन मिली, वट इज दिस पी, दिस पी इज द डिक्रीज इन प्रेशर and what is this t, t is the time, so the decrease in the pressure is directly proportional to the time taken. means जैसे जैसे आपकी reaction proceed होगी time बढ़ेगा, time बढ़ने से हमारा pressure क्या होता जाएगा, decrease होता जाएगा. clear. now next is time taken for complete reaction. suppose the reaction is zero order, तो हमें कितना time लगेगा कि reaction हमारी complete हो जाए, उसके लिए हम क्या find out करेंगे. Now, time taken for complete reaction. Complete reaction it means क्या है, that the concentration of A becomes zero. Concentration of A हम क्या मान रहे हैं, concentration of A हम जो मान रहे हैं वो मान रहे हैं time t पे जो concentration है reactant का. Now, at time t 100 means 100% completion, आपका A क्या हो जाएगा, zero. So at that time our equation becomes k equals to 1/T concentration of A naught minus zero, because concentration of A becomes zero. So यहाँ पे आपका T, what is this T? T 100% means आपका time complete हो चुका है, reaction complete हो चुकी है. So उस समय कितना time लेगी ये reaction complete होने में, that is equals to initial concentration divided by K. So जब हम initial concentration को zero order के rate constant से divide कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, that time at which the reaction becomes complete. Clear? Okay, now there is one important question for competitive exams. ये competitive exams के लिए एक अच्छा question है. रिलेशनशिप बिटवीन टी हाफ एंड एनी अदर टाइम फॉर जीरो ऑर्डर. आपने अगर टी हाफ और किसी भी और टाइम, वट एवर टाइम, उसके बीच में आपने क्या बनाना है, एक रिलेशन निकालना है जीरो ऑर्डर के लिए, तो हम कैसे निकालेंगे. नाउ लेट अस कंसिडर दैट 3/4 ऑफ द रिएक्शन टेक्स प्लेस. 3/4 ऑफ द रिएक्शन हमारी हो चुकी है, ठीक है. इट मीन्स जो हमारा ए है दैट बिकम्स 3/4 ऑफ ए नॉट. जो A है हमारा वो क्या बचा है, 3/4 ऑफ A नॉट है, क्योंकि बाकी आपका क्या हो चुका है, रिएक्ट हो चुका है, ठीक है. नाउ वी नो दैट K इक्वल्स टू 1/T कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट माइनस कंसेंट्रेशन ऑफ A. इन प्लेस ऑफ कंसेंट्रेशन ऑफ A हम लोग क्या लिखेंगे, 3/4 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट. नाउ व्हाइल सॉल्विंग वी गेट K इक्वल्स टू 1/T 3/4, जब हमारा 3/4 ऑफ द रिएक्शन हो चुकी है, 4 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट माइनस 3 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट डिवाइडेड बाय 4. हमने यहाँ पे एलसीएम लिया, एलसीएम बिकम्स 4 और इसको सॉल्व किया तो इट बिकम्स 4 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट माइनस 3 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट. ऑन सॉल्विंग दिस इक्वेशन वी गेट 1T 3/4 कंसेंट्रेशन ऑफ A नॉट डिवाइडेड बाय 4. हमारी ये इक्वेशन आ गई. एंड वी नो दैट एट टी हाफ, जब हम टी हाफ की बात करेंगे
तो टी हाफ पे आपका क्या होता है, के इक्वल्स टू वन टी हाफ कंसेंट्रेशन ऑफ ए नॉट डिवाइडेड बाय टू, वी नो दिस. नाउ जब हम दोनों इक्वेशन को आपका डिवाइड करेंगे, व्हेन वी डिवाइड बोथ द इक्वेशन, मींस व्हेन वी डिवाइड टी थ्री बाय फोर बाय टी हाफ, व्हाट टी थ्री बाय फोर बिकम्स, टी थ्री बाय फोर बिकम्स वन बाय के कंसेंट्रेशन ऑफ ए नॉट डिवाइडेड बाय फोर, एंड व्हाट टी हाफ बिकम्स वन अपॉन के कंसेंट्रेशन ऑफ ए नॉट डिवाइडेड बाय टू. नाउ बिकॉज दिस इज द सेम रिएक्शन एंड फॉर अ सेम रिएक्शन एट सेम टेम्परेचर रेट कॉन्स्टेंट बिकम सेम. अगर रिएक्शन सेम है और आपका टेम्परेचर भी सेम है तो रेट कॉन्स्टेंट की वैल्यू भी सेम होगी. तो जो k की वैल्यू यहां होगी वही k की वैल्यू यहां भी होगी. सो k के ऑन डिवाइडिंग क्या हो जाएगा, कैंसिल. सो बचेगा क्या हमारे पास, इट बिकम्स कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट, यहां पे आपका थ्री, सॉरी कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट डिवाइडेड बाय फोर, और यहां पे क्या बचेगा, कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट डिवाइडेड बाय टू. क्लियर, कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट डिवाइडेड बाय फोर, कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट डिवाइडेड बाय टू. ऑन सॉल्विंग व्हाट वी गेट, कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट डिवाइडेड बाय फोर इनटू टू अपॉन कंसेंट्रेशन ऑफ a नॉट. a नॉट एंड a नॉट बिकॉज द रिएक्शन इज सेम, सो इनिशियल कंसेंट्रेशन सेम होगा, कैंसिल होगा. टू डिवाइडेड बाय टू इट बिकम्स वन बाय टू, एंड वन बाय टू बिकम्स 1.5. सो टी थ्री बाय फोर इज इक्वल्स टू 1/5 टी हाफ. यानी टी हाफ में जितना टाइम लगेगा, 1/5 को जब हम उससे मल्टीप्लाई करेंगे उतना टाइम हमें लगेगा टी 3/4 को कंप्लीट करने में. क्लियर, सो इन दिस वे में हम लोग क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, द रिलेशनशिप बिटवीन टी हाफ एंड एनी अदर टाइम. क्लियर, दैट्स ऑल फॉर टुडे. डू न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन जीरो ऑर्डर रिएक्शन. We will do the integrated rate equation for first order in my next video. Till that time, stay safe, stay healthy, and keep studying chemistry. Thank you.